हे गाइस, तो ये है मेरे पास बीट एक्सपी की मार्व नियो स्मार्ट वॉच। इसको अनबॉक्स करते देखते कैसी है। चल। ओ भाई ये देखो भाई, देखने में तो कूल लग रही है, देखो काफी सेटिस्फाइंग। गाइस इसका डिस्प्ले है 1.85 लार्ज एचडी डिस्प्ले, काफी अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले देखो। तो गाइस वॉच डाल लिया मैंने, फोन से कनेक्ट भी कर लिया। अब चलते हैं घूमने के लिए पहाड़ पे। तो भी गाइस हमारी पैदल यात्रा शुरू हो चुकी है और आज इसको टेस्ट करेंगे पूरा। और गाइस इसमें ना मतलब मेरी हेल्थ भी मॉनिटर हो रही है कि मेरी हार्ट रेट क्या है, ऑक्सीजन क्या है, स्टेप्स कितने चले। 4 बजने वाले हैं, फाइनली पहुंचने वाले हैं। ओ भाई इसमें तो ब्लूटूथ से कनेक्ट, इसमें कॉल भी आ रहा है। उठा के देखते हैं, बात होती है। मम्मी का फोन आ रहा है।